So today we are going to discuss another experiment. What is the aim of the experiment? Aim of the experiment is to find the resonant frequency in series LCR circuit. This is the aim. To find the resonant frequency in series LCR circuit. Now what is series LCR circuit? So first, in this series LCR circuit, we have three electric components. L stands for here inductor. C is capacitor, and R is resistor. ठीक है? अब ये पहले elements इनकी definition क्या है? Capacitor you know, capacitor any two conductors which are isolated from each other electrically form a capacitor. ठीक है? कोई भी दो conductors अगर हम isolate करें, वो एक capacitor form करता है. Then we have different kinds of capacitors, parallel plate capacitors, spherical capacitors, cylindrical capacitors. Depending on the geometry of the capacitor, we have different kinds of capacitors. And you know, capacitor is meant for what purpose? Storage. We can store energy. For example, if I have some capacitor, it has two plates. Now you give some potential difference to it. It will be charged, there will be plus charge, let it be Q on one plate and minus Q charge on another plate. So there will be electric field between the plates of the capacitor. Now if you disconnect the battery, charge is still stored in this capacitor until we use that. This is minus Q, then there is electric field between the plates of the capacitor. Now कहते हैं कि ये जो energy है, इसमें energy stored है, तो हम वापस हासिल कर सकते हैं. You can retrieve that energy back. For example, if you connect some electric device across these two plates of the capacitor which is charged, current will flow through that. So once current flows through that, तो ये discharge होगा. जैसे बैटरी हम चार्ज करते हैं, उसमें एनर्जी स्टोर करते हैं, देन वी कैन रिटीव दैट बैक, तो वैसे कैपेसिटर में भी कर सकते हैं. नाउ व्हाट इज द व्हाई कैपेसिटर देन? कैपेसिटर की एक खासियत है, खासियत क्या है? इसमें हम एनर्जी एट विल तेज और स्लोली हासिल कर सकते हैं. इसमें एक आइडिया होता है, दैट्स कॉल्ड टाइम कांस्टेंट, जो आपने पढ़ा होगा. तो इसमें जब हमें बहुत ज्यादा एनर्जी बहुत कम टाइम में चाहिए होती है, what we do, we store energy in the capacitor, then we take that back in microsecond, in millisecond, in nanosecond. So whenever we have requirement of flash of energy means large energy in less time. उस वक्त हम battery use नहीं करते, वहाँ पे we use capacitor. Battery से जब हम retrieve करते हैं energy, वो वैसे नहीं कर सकते हैं retrieve at will जितना fast चाहे उतना. तो यहां पे वो पॉसिबल होता है. तो कैपेसिटर स्टोर फंडामेंटली एनर्जी इन द इलेक्ट्रिक फील्ड व्हेन इट इज चार्ज्ड. तो व्हाट इज द सर्किट सिंबल? ये इसका सर्किट सिंबल है. जब सर्किट में दिखा दें कैपेसिटर वी शो टू बार्स ऑफ इक्वल लेंथ, तो ये मतलब है ये कैपेसिटर सर्किट में जुड़ा है. ये किसी भी शेप का हो सकता है, किसी भी ज्योमेट्री का हो सकता है. तो एवरी कैपेसिटर हैज इट्स कैपेसिटेंस, जो इसका सिग्नेचर है. सिग्नेचर मतलब कि ये कैसे किसी सर्किट में बिहेव करेगा, वो डिसाइड करेगी इसकी कैपेसिटेंस. जितनी किसी कैपेसिटर की कैपेसिटेंस ज्यादा होगी, उतना वो फॉर ए गिवन वोल्टेज ज्यादा एनर्जी स्टोर कर सकता है. फॉर ए गिवन वोल्टेज उसमें ज्यादा चार्ज स्टोरेबल हो सकता है, स्टोर हो सकता है. ठीक है?
तो हर एक कैपेसिटी कैपेसिटेंस होती है जो हम सी से डिनोट करते हैं, जिसका ऐसा यूनिट फैरड है। जब आपको पता है इसकी डिफाइनिंग इक्वेशन जो है कैपेसिटेंस की, Q is CV, where V is the potential difference, Q is the charge on either plate, so they are proportional, the constant of proportionality is capacitance, SI unit is farad. जैसे अगर मैं बोलूं देख दे कैपेसिटर whose capacitance is 1 farad, that means अगर आप इसमें 8 वोल्ट अप्लाई करेंगे as potential difference, इसके प्लेट्स पे 1 कूलम चार्ज ठीक है, इंडक्टर फंडामेंटली होती है एक वायर, अगर हम उसको कॉइल बनाएं, एक इंसुलेटेड वायर जिसको कॉइल बनाएं, जिसको हेलिक्स की फॉर्म में शीव, तो उससे उसकी प्रॉपर्टी डेवलप हो जाती है, दैट्स इंडक्टर। इंडक्टर का सर्किट सिंबल भी वही है, हम एक कॉइल निकालते हैं सर्किट। तो इंडक्टर फंडामेंटली क्या करता है, करंट गोज थ्रू इट, we say it is charged, but it is charged in another sense. इसमें नहीं है कि net charge है plus minus, ऐसा कुछ नहीं है। उससे मतलब है इस वक्त इसके surrounding magnetic field है। So when current goes through the inductor, there is magnetic field surrounding it, and in that magnetic field resides energy. तो ये energy stored करता है magnetic field में। तो वो वापस हम retrieve कर सकते हैं, जैसे capacitor में। जैसे हम कैपेसिटर को एनर्जी स्टोर करते हैं फिर वापस लेते हैं, ऐसे ही इंडक्टर में भी हम उसको चार्ज कर सकते हैं तो वो वापस हम हासिल कर सकते हैं। तो ये और एक एलिमेंट है, थर्ड एक एलिमेंट है। तो हर एक इंडक्टर की होगी इंडक्टेंस, हर एक इंडक्टर की होगी इंडक्टेंस, जो ये एबिलिटी की वो कितनी एनर्जी स्टोर कर सकता है उसके मैग्नेटिक फील्ड में फॉर ए गिवन करंट डिसाइड करे या स्पेसिफाई करे। ठीक है, फिर इंडक्टर इंडक्टेंस होती है वो दो वैरायटीज की होती है, दो काइंड्स की होती है, वन इज कॉल्ड सेल्फ इंडक्टेंस, सेकंड इज कॉल्ड म्यूचुअल इंडक्टेंस। म्यूचुअल इंडक्टेंस में दो वायर्स की इन्वॉल्वमेंट होती है, दो कॉइल्स की इन्वॉल्वमेंट होती है। जब एक कॉइल की बात आएगी जिसको इस साथ हम डील कर रहे होंगे, वहां पे सेल्फ इंडक्टेंस की बात आएगी। हमें एक कॉइल की बात करते हैं, हमें म्यूचुअल इंडक्टेंस के साथ बात नहीं करनी है। तो इट विल हैव सेल्फ इंडक्टेंस व्हिच इज रिटन एज L। L एक्चुअली सिंबल हम यूज करते हैं फॉर सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ सम इंडक्टर। ठीक है, थर्ड एलिमेंट इज रेजिस्टर। ठीक है, रेजिस्टर क्या है, फंडामेंटली एक कंडक्टर ही होता है जो कोई स्पेसिफाइड रेजिस्टेंस ऑफर करता है टू द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। हम कहेंगे एक ओम रेजिस्टर है, दो ओम रेजिस्टर है, तीन ओम रेजिस्टर है। ठीक है, वो बोलता है कि ये कितनी रेजिस्टेंस ऑफर करता है टू द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। ठीक है, तो यू हैव रेजिस्टेंस आल्सो, इट्स सर्किट सिंबल इज दिस। तो हर एक रेजिस्टर की अपनी रेजिस्टेंस होगी, वो आपको पता है, दिस इज मेजर ऑफ द ऑपोजिशन ऑफर्ड बाय दिस रेजिस्टर टू द फ्लो ऑफ करंट। ठीक है, उसकी अपनी डेफिनेशन आप देख सकते हैं। तो अगर अब ये तीन एलिमेंट्स हम सीरीज में जोड़ें, यानी आई टेक एन इंडक्टर, देन कैपेसिटर, जरूरी है देन कैपेसिटर, यू कैन कंडक्ट इन एनी ऑर्डर, कनेक्ट देम इन एनी ऑर्डर कैपेसिटर। तो अगर सीरीज में जब बात करें, एक इंडक्टर विच हैज सेल्फ इंडक्टेंस एल, अनदर कैपेसिटर विच हैज कैपेसिटेंस सी, एंड अनदर रेजिस्टर विच हैज रेजिस्टेंस आर। अब इसको हम किसके साथ कनेक्ट करें, हम इसको कनेक्ट करेंगे एक एसी जनरेटर के साथ, यानी एक अल्टरनेटिंग सोर्स, करंट सोर्स के साथ, एक अल्टरनेटिंग ईएमएफ सोर्स के साथ।
एक हो गया बैटरी, ऑल्टरनेटिंग करंट में आप क्या पता है आपको डायरेक्शन ऑफ करंट की चेंज चेंज तो ऑल्टरनेट एक हो गया बैटरी करंट वो अलग चीज है उसमें डायरेक्शन ऑफ करंट थ्रू ऑफ सेम लेकिन हम बात करें जो हम इसको ऑल्टरनेटिंग ईएमएफ सोर्स के साथ कनेक्ट करेंगे तो इसमें जो करंट चलेगी वो एसी नीचे की हो ठीक है तो ये एसी जनरेटर करंट चलाएगा अब इस सर्किट के फीचर्स जो है इसकी फीचर्स इसकी प्रॉपर्टीज जिसको हम कहते हैं एनालिसिस ऑफ दिस एलसीआर सीरीज सर्किट फर्स्ट इट इज एलसीआर सीरीज सर्किट तो व्हेन वी से इन इलेक्ट्रॉनिक्स वी आर डिस्कसिंग सीरीज एलसीआर सर्किट दैट मीन इट विल हैव सम इंडक्टर इट विल हैव सम कैपेसिटर इट विल हैव सम रेजिस्टर कनेक्टेड इन सीरीज अक्रॉस सम एसी जनरेटर ऑल्टरनेटिंग वो हमें समझ नहीं हमें मैकेनिकल अब जब आप इसमें करंट चलाएंगे इसमें की बहुत जरूर कहते हैं ऑसिलेशन ऑसिलेशन क्या होगा जैसे आपको पता है व्हेन वी से समथिंग इज ऑसिलेटिंग दैट मींस देयर इज सम पैरामीटर सम फिजिकल क्वांटिटी व्हिच इज पीरियोडिकली चेंजिंग इट्स वैल्यूज बिटवीन टू एक्सट्रीम वैल्यूज जैसे हम कहते हैं साइन फंक्शन कोसाइन फंक्शन को मैथ्स में ऑसिलेटिंग फंक्शंस because they are repeatedly changing their values between two extreme values minus one and one plus one. Likewise, जब physics में कहीं भी कोई physical quantity change हो रही है दो extreme values के बीच में periodically repeat हम कहते हैं oscillation हो रही है for example pendulum अगर हम pendulum oscillate कराएं आपने एक simple pendulum लिया तो इसमें कुछ मास ऑफ बॉब होगा कुछ लेंथ ऑफ स्ट्रिंग होगी अगर आप इसको मीन पोजीशन से करेंगे डिस्टर्ब देन इट ऑसिलेट्स जैसे ऑसिलेशन इज टेकिंग इसमें लेकिन बहुत सारी क्वांटिटीज ऑसिलेटिंग होती एक क्वांटिटी जो इसमें ऑसिलेटिंग होती है वो होती है डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजीशन एक क्या होता है जब आप एक साइड से जाता है डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजीशन इंक्रीज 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 बिकम्स मैक्सिमम देन डिक्रीज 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 then become zero then in negative sense negative sense matlab hai dusre side se it increases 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 then comes back to zero to ho raha hai repeat hi process isme displacement from the mean position oscillating isme kinetic energy of the ball wo oscillating hoti hai wo badhti hai maximum hoti hai reduce hoti hai fir repeat karte hai apne values as it keeps on oscillating potential energy oscillating तो बहुत सारी क्वांटिटी ऑसिलेटिंग अब अगर आप इस सिंपल पेंडुलम ऑसिलेट कराएंगे या आप कैसे करेंगे ऑसिलेट आपने इसको पुश किया फिर यू लेट इट गो अगर वैक्यूम है वहां सिचुएशन इसके सराउंडिंग कोई एयर नहीं है ये इंडेफिनेटली ऑसिलेट क्योंकि जो एनर्जी आपने इसमें स्टोर की आपने इसको एक्सट्रीम पोजीशन पे लिया आपने एक्चुअली ग्रेविटी के अगेंस्ट इसको रेज फिर छोड़ा वो एनर्जी इसमें स्टोर रहेगी वही एनर्जी चेंज शिफ्ट होती जाए काइनेटिक टू पोटेंशियल पोटेंशियल टू काइनेटिक काइनेटिक टू पोटेंशियल पोटेंशियल टू काइनेटिक लेकिन टोटल एनर्जी जो इसमें होगी वो कांस्टेंट रहेगी थ्रू आउट ठीक है तो आपने अगर सिंपल पेंडुलम स्मॉल एम्पलीट्यूड्स के लिए ऑसिलेट कराया ये वैक्यूम में एक सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर लेकिन जब आप रियल सिचुएशन में करेंगे इसको जब आप यहां करेंगे रूम में एयर है आपने पेंडुलम को पुश किया ठीक है जब आपने इसको पुश किया फिर छोड़ा क्या ये इंडेफिनेटली चलेगा ये आप क्या होगा एम्पलीट्यूड कम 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 होगा अल्टीमेटली स्टॉप करेगा स्टॉप क्यों करेगा स्टॉप इसलिए करेगा जो आपने स्टार्ट में इसमें एनर्जी स्टोर की होगी वो धीरे धीरे ऑसिलेटिंग जो साइड में इसके एयर मॉलिक्यूल्स है उनको पुश करते करते ये ट्रांसफर करेगा इसकी एनर्जी अल्टीमेटली खत्म होगी तो हम कहते हैं इसकी एनर्जी डैम्प हो गई खत्म हो गई अल्टीमेटली वो एयर मॉलिक्यूल को मिल गई सो वेरी बट डिसिपेट हुई एनर्जी वेस्ट सराउंडिंग एयर ठीक है तो ये रुक जाए
ये है डैम क्रॉस के। ठीक है, अब मैं करूंगा आपसे क्वेश्चन। अगर मेरी डर के में वॉल क्लॉक है, इसका पेंडुलम है, वो क्यों नहीं रुकता है? फोर्स वो क्यों नहीं रुकता? वो अगर टाइम कीपर्स होते हैं ना पेंडुलम, हो सकता है मैकेनिकल क्लॉक, हो सकता है जिसको चाबी कर देते, या उसमें सेल होता है डालना तो वो पेंडुलम चलता है। आज भी हमें होते हैं ना वॉल क्लॉक्स, बहुत सारे पेंडुलम होता है, तो वो क्यों नहीं रुकता है? कॉन्स्टेंटली एनर्जी, उसमें जरूरी होगा कोई एजेंट मौजूद, जब वो नहीं रुकेगा, जो एनर्जी वेस्ट करेगा एयर का रेजिस्टेंस वो उसको कंपनसेट करेगा। फॉर एग्जांपल आप एक स्विंग है, एक स्विंग है, आप किसी स्विंग को ऑसिलेटिंग रखना चाहते हो तो आपको कंटिन्यूसली किसी एजेंट को पुश करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि एनर्जी उसकी जाया होगी, वो उसको कंपनसेट कर रहा है। तो ये है ना वही सिचुएशन, तो वहां कोई एजेंट चाहिए उसको जो उसको वो एनर्जी जो वेस्ट हो रही है वो कंपनसेट करे। वो कौन होता है? जो पुराने क्लॉक्स थे या आज भी घरों में लोग उनको होते हैं, उसमें होती थी चाबी। जब हम उसको चाबी करते थे उसके अंदर एक स्प्रिंग होता है, हम उस स्प्रिंग को कंप्रेस करते थे, ठीक है, फिर वो धीरे धीरे या वूंड करते थे टाइट, फिर धीरे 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 वो खुलता था, तब तक वो उसको पुश करता रहता था। वंस उसकी चाबी खत्म होगी, मतलब वो स्प्रिंग पूरा रिलैक्स हो गया, तो वो फर्दर उसको पुश नहीं कर पाता, वो रुक जाता, फिर हम उसको फिर चाबी करते, हो गया मैकेनिकल। तो ये जो ऑसिलेटर है, आज उसमें होता है सेल, सेल के अंदर वो सेल से वो एक ड्राइव करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट, वो मैग्नेट उसके पीछे होता है, उसको खींचता रहता है, ठीक है। तो ये है फोर्स ऑसिलेटर, ये है यानी फोर्स ऑसिलेटर में एनर्जी वेस्ट हो रही होती है, लेकिन साथ में कोई एजेंट होता है जो एजेंट उस को एनर्जी जो वेस्ट होती है वो कंपनसेट करता है। तो हम ये ऐसे कहेंगे, जब ये वैक्यूम में ये पेंडुलम है उस वक्त इसको खाली रेस्टोरिंग फोर्स होता है, इसकी ऑसिलेशंस को गवर्न करता है ग्रेविटी का, जो इसको रेस्टोर करने की कोशिश करता है। सो कहते हैं इस लीजल अंडर द एक्शन ऑफ ओनली रेस्टोरिंग फोर्स, बट व्हेन देयर इज एयर आल्सो इट इज डैम्प्ड, देन देयर इज वन मोर फोर्स इन एडिशन टू ग्रेविटी, दैट इज फ्रिक्शन, एयर फ्रिक्शन, दूसरा फोर्स। व्हेन इट इज फोर्सड, व्हेन सम एजेंट इज पुशिंग इट, उसको हम कहते हैं ड्राइवर। तब इसमें तीन फोर्सेस होते हैं, एक फ्रिक्शन का, दूसरा ड्राइविंग का, और तीसरा एयर रेजिस्टेंस, ठीक है। तो वो फोर्सेस ऑसिलेशन की सिचुएशन में क्या होता है, ये ऑसिलेटर एक तरह से ड्राइवर से एनर्जी लेता है, सराउंडिंग एयर में जाया करता है, लेता है जाया करता है, ये बनता है एज एन एनर्जी ट्रांसफर बिटवीन द ड्राइवर एंड द डिस्पीटिंग मीडियम। तो अब इसमें तीन तरह के हैं फ्रीक्वेंसी। एक फ्रीक्वेंसी हो गया व्हेन दिस ऑसिलेटर ऑसिलेट्स व्हेन देयर इज नो ईयर नो ड्राइवर, इसको कहते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी। फिर वो फ्रीक्वेंसी जो ये ईयर की प्रेजेंस में जिससे ऑसिलेट होगा, दैट इज डैम्प्ड फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब वो फ्रीक्वेंसी यहां पे और एक फ्रीक्वेंसी आती है ड्राइवर की फ्रीक्वेंसी, नहीं यहां थोड़ा समझाओ पहले, जो ड्राइवर है वो भी ऑसिलेटिंग हो सकता है, जो ड्राइवर उसको जो ड्राइव करेगा, फॉर एग्जांपल अगर किसी वाइब्रेटर के साथ उसने इनको कनेक्ट किया, उसका जो फोर्स होगा वो ऑसिलेटिंग होगा, फोर्स बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, फिर कम होगा, फिर दूसरी डायरेक्शन में जाएगा, उसकी भी अपनी फोर्स की चेंज होने की फ्रीक्वेंसी होती है, उसको हम कहते हैं ड्राइवर की फ्रीक्वेंसी। तो ओवरऑल ये जो फिनोमिनन है उसमें तीन फ्रीक्वेंसियां होती है, नेचुरल, डैम्प्ड एंड ड्राइविंग फ्रीक्वेंसी, जो ड्राइव कर रहा है उसकी क्या फ्रीक्वेंसी, समझ रहे हैं? और देखो रेजोनेंस भी, या पहले मैं ये बताऊं आपको, ये सीधी सी बात है, फ्रीक्वेंसी एंड टाइम पीरियड आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल। आपको कोई बोलेगा सिंपल बताओ, डैम्प्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी कि नेचुरल फ्रीक्वेंसी,
ये सीधे कॉमन सेंस से आपका आंसर नेचुरल जब आपको सोचना है तेज ये कब ऑसिलेट करेगा और स्लो कब ऑसिलेट करेगा, एक ऑसिलेटर तेज करेगा ये की एब्सेंस में, स्लो कब होगा ये इन प्रेजेंस ऑफ एयर, स्लो होगा ये की प्रेजेंस में, यानी स्लो होना क्या हो गया डैम्प पीरियड का ज्यादा स्लो होना हो गया ना टाइम पीरियड ज्यादा तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी कम डैम्पर फ्रीक्वेंसी जो होगी वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी से कम होगी, होगी ना कम क्योंकि एयर की प्रेजेंस में उसको ज्यादा टाइम लगेगा साइकिल कंप्लीट करने में कंप्यूट, जबकि एयर नहीं होगा ज्यादा टाइम होना हो गया फ्रीक्वेंसी कम, तो ये सीधी सी बात है ठीक है। अब ये जो ऑसिलेशन है जो हमने डिस्कस की इनको हम कहते हैं मैकेनिकल ऑसिलेशन, पेंडुलम होगा मैंने सिपरी के साथ किसी मास को अटैच किया और उसको ऑसिलेट कराया, तो ये इनको कहते हैं मैकेनिकल ऑसिलेशन। मैकेनिकल ऑसिलेशन से मतलब है क्योंकि जो यहाँ पे ऑसिलेटिंग क्वांटिटीज होती है वो मैकेनिक्स की क्वांटिटीज होती है, डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन क्वेश्चन इज ऑसिलेटिंग, काइनेटिक एनर्जी इज ऑसिलेटिंग, पोटेंशियल एनर्जी इज ऑसिलेटिंग, तो द पैरामीटर्स व्हिच आर ऑसिलेटिंग दे आर in the realm of mechanics branch of physics, they belong to mechanics, so we call them mechanical oscillations. अब ये दूसरा set of oscillations जो है electromagnetic oscillations. For example ये, अगर मैं ये capacitor पहले charge करूँ, देखो ये भी possible है। आप ये capacitor करेंगे charge, तो फिर इसको connect आप करेंगे एक resistor के साथ. डायरेक्ट तो वो करेगा ना उसमें करंट चलाएगा, कैपेसिटर चलाएगा करंट, या आप ऐसा करेंगे एक कैपेसिटर को आपने किया चार्ज, आप उसके साथ कनेक्ट करेंगे इंडक्टर और रेजिस्टर, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ये जो सोर्स है सोर्स ऑफ ऑल्टरनेटिंग ईएमएफ ये कनेक्ट नहीं करेंगे, तो जो स्टोर होगी स्टोर्ड एनर्जी होगी कैपेसिटर में वो डिस्चार्ज होगी थ्रू इंडक्टर एंड रेजिस्टर, तो उसमें ऑसिलेशंस होंगी। ऑसिलेशंस किस टाइप की होंगी, चार्ज इन द कैपेसिटर ऑसिलेटिंग होगा, एनर्जी स्टोर्ड इन द इलेक्ट्रिक फील्ड ऑसिलेटर ऑसिलेटिंग होगी, एनर्जी स्टोर्ड इन द मैग्नेटिक फील्ड ऑसिलेटर ऑसिलेटिंग होगी, समझ रहे हैं बात। तो वहां पे क्या सिचुएशन होगी, वहां पे ये सिचुएशन होगी कि जो ऑसिलेटिंग क्वांटिटीज है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को बिलोंग करते हैं, उनको हम कहते हैं इलेक्ट्रो मैग्नेटिक ऑसिलेशन, उसका काउंटर पार्ट बनता है। देखो अब यहां पे क्या है, यहां ये जो सर्किट है एक फोर्स ऑसिलेटर, ये कैसे फोर्स ऑसिलेटर, ये जो दो चीजें हैं ये स्टोर जो चीज एनर्जी करते हैं वो है, कैपेसिटर करता है इलेक्ट्रिक फील्ड में स्टोर एनर्जी, ये करता है मैग्नेटिक फील्ड में स्टोर एनर्जी, क्या करता है मैग्नेटिक फील्ड में स्टोर एनर्जी, ये रेजिस्टर जो है ये डिसिपेट करता है, रेजिस्टर के थ्रू जब करंट जाती है वो हीट अप होता है, यानी जो यहां इस पेंडुलम की सिचुएशन में ईयर का काम है ईयर वो इस सर्किट में किसका काम रेजिस्टर का। अब यहां पे आप समझो ये ऑसिलेशन कब, अगर आप खाली सिंगल पैनल लोगे ईयर में ये ऑसिलेशन कैसे मेंटेन रहे, इसमें दो चीजें, एक आपने किया इसको डिस्प्लेस, वहां रेस्टोरिंग फोर्स होता है, क्या होता है जो इसको ग्रेविटी वापस लाती है मीन पे, अब ये मीन पे रुकता क्यों नहीं है, मीन पे ये इसलिए नहीं रुकता इसको इनर्शिया होता है, इसको चाहिए वो इनर्शिया जिससे ये मीन को ओवरशूट करता है, इसकी टेंडेंसी है टू बी इन मोशन, तो ये मीन को कर जाता है ओवरशूट, जैसे ही ओवरशूट करता है वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की फिर से इसमें बढ़ जाती है, तो आप इसको रेस्टोरिंग फोर्स आएगा, मीन पे तो कोई रेस्टोरिंग फोर्स नहीं होगा, रेस्टोरिंग फोर्स होगा जब ये मीन से आगे जाए एक्सट्रीम, तो ग्रेविटी वापस ला ये फिर ओवरशूट करता है, यानी जो इसकी ऑसिलेशन सस्टेन होगी उसमें दो चीजों की इन्वॉल्वमेंट है, एक इनर्शिया और रेस्टोरिंग फोर्स, समझ रहे हैं बात, ऐसी
सिस्टम ही उसका एनालॉग है मैकेनिक्स इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ऑसिलेशन का। यानी कैपेसिटर डिस्चार्ज होता है करंट किसके थ्रू, इंडक्टर के थ्रू, फिर इंडक्टर उसको वापस एक तरह से चार्ज करता है। जैसे वहां इंडक्टर काम करता है इनर्शिया का, किसका, इस सर्किट में। इंडक्टर जिस सर्किट में होगा अगर उसमें करंट चेंज होने लगेगी, इंडक्टर उस करंट के चेंज होने को अपोज करता है। जैसे इस पेंडुलम में जब आप डिस्प्लेसमेंट होती है फ्रॉम द मीन पोजिशन, किसकी वजह से, इनर्शिया की वजह से होती है ना। मीन पोजिशन से पहले सिचुएशन में जब आपने डिस्टर्ब किया आपने इसमें एनर्जी स्टोर की, पैसे ऐसे अगर मैं करूं कैपेसिटर को चार्ज, मैंने एनर्जी इसमें स्टोर की, फिर उस चार्ज कैपेसिटर को कनेक्ट करूं किसके साथ, इंडक्टर के साथ, तो ये लूप एक बनेगा। जब ये लूप बनेगा ना, इसमें जो ऑसिलेशंस होंगी वो ऑसिलेशंस है उन ऑसिलेशंस के साथ कंपैरिजन में एक एनालॉग, उनका काउंटर पार्ट जो पेंडुलम वैक्यूम में ऑसिलेट करेगा। वहां इनर्शिया का एलिमेंट होता है कौन, इंडक्टर, समझा नहीं बात। और जो वहां यहां किस फील्ड में रहती है एनर्जी, ग्रेविटी में, ग्रेविटेशनल फील्ड में होती है ना, स्टोर जब भी डिस्प्लेस होता है फ्रॉम मीन पोजीशन, वहां वो जो कैपेसिटर चार्ज होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड में स्टोर होती है। अब इनर्शिया का काम करता है इंडक्टर, तो ये उसमें ऑसिलेशन इंडेफिनेटली चलेगी। किसमें, अगर इंडक्टर कनेक्ट करेंगे कैपेसिटर के साथ जो हमने पहले चार्ज किया होगा वो इंडेफिनेटली चलेगा। अगर हम उसमें रेजिस्टेंस जोड़ेंगे, अभी ये हमने हमने जोड़ा नहीं, ड्राइवर जोड़ा नहीं, अगर हमने उसके रेजिस्टेंस लूप में लगाया तो आफ्टर सम टाइम ऑसिलेशंस डाई आउट होंगी। क्यों, क्योंकि रेजिस्टेंस करेगा एनर्जी वेस्ट, कैपेसिटर और इंडक्टर वेस्ट नहीं करता, वो स्टोर करता है। फिर यहां पे क्या होता है, जब हमने रेजिस्टेंस नहीं जोड़ा हो जाती है इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड कीप्स ऑन ऑसिलेटिंग, जैसे यहां पे हो जाती थी पोटेंशियल, काइनेटिक पोटेंशियल, बट टोटल एनर्जी रिमेंस कांस्टेंट। जैसे आपने एयर लाया तो वहां पे क्या हुआ, एनर्जी वेस्ट हुई। जैसे आपने रेजिस्टेंस लगाया लूप में तो डैम्प्ड होगी ऑसिलेशन, तो उसकी फ्रीक्वेंसी अलग से होगी और डैम्प्ड फ्रीक्वेंसी। ये लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ऑसिलेशन, यानी LCR अगर खाली जोड़े वो डैम्प्ड ऑसिलेशन की सिचुएशन है, समझ रहे हैं। अगर हमने ड्राइवर लगाया इसमें, ये सोर्स ऑफ एनर्जी, ये बन गया फोर्स्ड ऑसिलेटर, क्योंकि जो ये एनर्जी करेगा वेस्ट वो कौन करेगा, कंपनसेट ड्राइवर। जैसे वो आप वहां पे कहते थे अगर कोई इसको एजेंट देगा पुश करेगा तो वो इसको ऑसिलेशंस मेंटेन करा सकता है, तो ये भी इसके ऑसिलेशंस मेंटेन करेगा। ये एनर्जी लेंगे, ये स्टोर करेंगे, फिर इसे डिस्चार्ज होगा, लेकिन अल्टीमेटली वेस्ट कौन होगा, तो एक फोर्स ऑसिलेटर। अब फोर्स ऑसिलेटर में एक सिचुएशन, फोर्स ऑसिलेटर समझाएं, तो फोर्स ऑसिलेटर में वहां होता है रेस्टोरिंग फोर्स भी, फ्रिक्शन भी और ड्राइवर भी। यहां भी वही है, यहां रेस्टोरिंग फोर्स नहीं है फोर्स की सिचुएशन में, यहां है इनर्शिया का काम, मतलब करंट जो चेंज होने नहीं देता सर्किट में वो इंडक्टर करता है, कैपेसिटर स्टोर करता है, ये भी स्टोर भी करता है मैग्नेटिक फील्ड में, लेकिन वेस्ट कौन है यहां, रेजिस्टेंस, एक फ्रिक्शन का वहां का फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन वहां काम करता है, रोल प्ले करता है, वो रेजिस्टेंस करता है, ड्राइवर के बदले होता है सोर्स ऑफ एनर्जी, समझा नहीं बात। अब रेजोनेंस क्या है, देखो रेजोनेंस क्या है, अगर फॉर एग्जांपल कोई स्विंग है, स्विंग, अब आप उसको पुश करते हो, आप जब आप उसको पुश करते हो ये कुछ एम्पलीट्यूड अटेन करता है, एम्पलीट्यूड हो गया मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजीशन। अब आप इसके ड्राइवर को, आप उसको धक्का दे रहे हो, अब आप धक्का देने की टाइमिंग अगर चेंज करोगे क्या उसमें एम्पलीट्यूड में फर्क आएगा। फॉर एग्जांपल एक स्विंग ऑसिलेट कर रहा है, अब मान लो ये इसकी मीन पोजीशन है, आप पहले जब ये यहां पहुंचता है उसको पुश करते हो, जब नेक्स्ट राउंड में आता है आप थोड़ा पीछे जाते हो, यानी जब ये फर्दर यहां की ओर आता है फिर करते हो आप उसको पुश, समझ रहे, फिर नेक्स्ट टाइम आप करते हो जब ये फर्दर यहां की ओर आता है फिर आप पुश को करते हो, आप क्या करते हो, आप करते हो टाइमिंग चेंज, जिस इंस्टेंट पे मैं इसको पुश करूंगा यानी
उस वक्त ये कहां पे होता है, उसका एम्पलीट्यूड चेंज होता है। क्या होता है? स्विंग का एम्पलीट्यूड। अगर आप ये करते करते जाओगे ना ट्रायल एंड एरर से, किया देखा, आप एक मोमेंट ढूंढ पाते हो कि अगर मैं इसको यहां पे पुश करता हूं ये मैक्सिमम एम्पलीट्यूड ऑसिलेट करता है, उससे ज्यादा एम्पलीट्यूड ये कभी नहीं करता अटेन। वो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड की सिचुएशन जो है फोर्स ऑसिलेटर की, हम कहते हैं इस वक्त इसमें रेजोनेंस हो रहा है। फोर्स ऑसिलेटर की वो सिचुएशन जहां पे वो एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन मैक्सिमम बन रहा है, बिल्कुल यहां पे भी। जब आपने ये सोर्स ऑफ ईएमएफ, ये मैं आप मैथ से किसका मान लो कि इक्वेशन, अब आपने इसमें मान लो सोर्स ऑफ ईएमएफ जो आपने इसको कनेक्ट किया मान लो वो है ईएम, ई ऑफ टी इज ईएम साइन ओमेगा। इसका मतलब है कि जो सोर्स ऑफ ईएमएफ है ये अल्टरनेट कर रहा है, इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या है ईएम, और इसकी फ्रीक्वेंसी जो है ओमेगा, जो मैं बोलता था ड्राइवर की फ्रीक्वेंसी, ये इसकी ड्राइवर की फ्रीक्वेंसी होगी। ईएम बन गया ईएमएफ का एम्पलीट्यूड। तो इसमें करंट चले, हम ऐसे अगर दिखाएं करंट, वो जो करंट होगी वो भी होती है अल्टरनेट, वो होगी इस टाइप I am sin omega t minus pi, इनमें कुछ phase difference होगा जनरल में, इसमें phase difference होगा EMF और current में, तो इसमें alternating current चलेगी, उस alternating current का जो होगा ये जो हम कह रहे थे कुछ phase difference होगा, उसका अपना amplitude होगा, current की oscillation का amplitude है I am maximum current, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होता है, इंडक्टर बी करता है करंट के फ्लो को अपोज, जो एसी करंट उसके थ्रू जाती है उसको करता है अपोज, उसकी मेजर एक कौन सी क्वांटिटी देती है, दैट्स कॉल्ड इंडक्टिव रिएक्टेंस। एवरी इंडक्टर हैज सम इंडक्टिव रिएक्टेंस। इंडक्टिव रिएक्टेंस हम कैसे करते हैं, इसको x सबस्क्रिप्ट l, ये इंडक्टिव रिएक्टेंस जो होती है इट इज ओमेगा l। व्हाट इज l, l इज सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ द इंडक्टर एंड ओमेगा इज फ्रीक्वेंसी ऑफ द ड्राइवर, ठीक है। आप इसको देख सकते हैं, इसको आप इससे ये समझ, इसका भी ऐसा ही होगा ओम जैसे रेजिस्टेंस, ये जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है ये नहीं है लाइक रेजिस्टेंस, किस सेंस में रेजिस्टेंस की जो रेजिस्टेंस, रेजिस्टर की जो रेजिस्टेंस होती है वो नहीं है एडजस्टेबल, वो नहीं चेंज होती है विद सम पैरामीटर ऑफ द ड्राइवर, वो जो है है, लेकिन जो रिएक्टेंस होती है वो चेंज होती है, यानी जितनी फ्रीक्वेंसी इसकी ज्यादा होगी किसकी, ड्राइवर की, ये इंडक्टर उतना ज्यादा अपोज करेगा, इट इज प्रोपोर्शनल टू ओमेगा, ज्यादा फ्रीक्वेंसी वाले सिग्नल को ये ज्यादा अपोज करता है अपने थ्रू जाने में, इट इज प्रोपोर्शनल टू ओमेगा, इट इज प्रोपोर्शनल टू सेल्फ इंडक्टेंस आल्सो, समझ रहे हैं। ऐसी होती है जो कैपेसिटर करता है अपोज टू द फ्लो ऑफ एसी करंट थ्रू इट, उसकी अपोजिशन देता है कैपेसिटिव, उसकी मेजर कैपेसिटिव रिएक्टर। जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस होती है वो होती है 1 बाय ओमेगा सी, कैपेसिटिव रिएक्टेंस इज 1 बाय ओमेगा सी। आप देख सकते हैं ये भी इसका ऐसा यूनिट भी ओम है, अगर आप इसके यूनिट्स देखेंगे वो ओम आएगा, ये भी है डिपेंडेंट ऑन ओमेगा, यानी एक ही कैपेसिटर डिफरेंट कैपेसिटिव रिएक्टेंस ऑफर करेगा डिफरेंट ओमेगास में, अगर ड्राइवर अपनी फ्रीक्वेंसी चेंज करता है ये डिफरेंट करता है, लेकिन आप देख सकते हैं इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी लार्जर फ्रीक्वेंसी वाली एसी को कैपेसिटर के थ्रू जाना
आसान है कि मुश्किल है? आसान आसान है। लार्ज ओमेगा स्मॉल एक्स इंडक्टिव, लेकिन इंडक्टिव में उनका है लार्जर फ्रीक्वेंसी वाली को डिफिकल्ट है जाना है थ्रू इंडक्टर, मतलब यहां आसान हो जाता है कैपेसिटर के थ्रू जाना। समझ रहे हो? अब जो टोटल अपोजिशन है, ये जो एसी करंट जा रही है इस टोटल सर्किट में, उस अपोजिशन में तीन हिस्से हैं। आप एक अपोजिशन का हिस्सा किसका? इंडक्टर का। दूसरा अपोजिशन का हिस्सा किसका? कैपेसिटर का। तीसरा अपोजिशन का हिस्सा जो कंबाइंड अपोजिशन है वो एसी एसी सर्किट में हम रिप्रेजेंट करते हैं या देता है ये क्वांटिटी, इट इज कॉल्ड इंपेडेंस ऑफ एसी। ये भी ओम होगा इसका लिमिट, इंपीडेंस ऑफ एसी सर्किट। ये जो इंपीडेंस एसी सर्किट की है इस एसी सर्किट की, ये फॉर्मूला इट इज आर स्क्वायर प्लस एक्सएल माइनस एक्स सी होल स्क्वायर। आर स्क्वायर प्लस एक्सएल माइनस एक्स सी होल स्क्वायर, किसी बुक में आप लिखेंगे लिखिए xc माइनस x, इट हार्डली मैटर्स। ये एनालिसिस कैसे आप करेंगे अकॉर्डिंगली आपको इंटरप्रेट करना है, हमने ऐसे लिखा xl माइनस xc स्क्वायर। तो ये भी ओम होगा इस तरह से, और आप देख सकते हैं इसको ऐसे लिख सकते हैं y right it instead of omega l, I write omega xl, I write omega l ड्राइवर इज चेंज तो जेड विल चेंज। अब जो इसमें करंट होती है सर्किट में, जब हम इसका एनालिसिस करते हैं, मैक्सिमम वैल्यू करंट का होता है ईएम बाय जेड। व्हाट इज दैट? ईएम बाय जेड मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द ड्राइविंग ईएमएफ डिवाइडेड बाय द इंपेडेंस। अब इंपेडेंस होती है ना डिपेंडेंट ऑन फ्रीक्वेंसी, तो मैक्सिमम वैल्यू जो करंट का होगा, जो जनरल में करंट इसमें होगी वो किस पे डिपेंड बन गई? फ्रीक्वेंसी पे। फ्रीक्वेंसी पे। अब अगर आपने फ्रीक्वेंसी चेंज की ड्राइवर की तो करंट चेंज होगी, ये बन गई वो सिचुएशन जो मैं अभी कह रहा था मैकेनिक्स। आप सेविंग को किस टाइम पे करेंगे उसका एम्पलीट्यूड चेंज होगा। अब होगा वो सिचुएशन जो मैंने रेजोनेंस की बताई, जब वो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होगा वो यहां पे बनेगा मैक्सिमम करंट। यानी एक सिचुएशन होगी जिस सिचुएशन पे कि जब आप ये ओमेगा चेंज करते करते जाएंगे, एक फ्रीक्वेंसी होगी मैक्सिमम करंट, जिस फ्रीक्वेंसी पे मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट जो होगा वो मैक्सिमम बनेगा, तो ओवरऑल करंट भी मैक्सिमम बनेगा, उस वक्त इसमें रेजोनेंस होगी। फिर आप ओमेगा अगर उस वो फ्रीक्वेंसी, जिस फ्रीक्वेंसी पे वो फिनोमिनन होगा, वो सिचुएशन अचीव होगी सर्किट में, व्हेन द करंट इज मैक्सिमम पॉसिबल, दैट फ्रीक्वेंसी ऑफ द ड्राइवर इज कॉल्ड रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की क्या खासियत होती है? उसकी खासियत होती है अगर आप फिर फर्दर फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे करंट वापस ड्रॉप होगा। रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से नीचे जाएंगे आप करंट फिर ड्रॉप होती है, यानी ये कर्व इस तरह का बनेगा। अगर मैं प्लॉट करूंगा मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट इन द सर्किट वर्सेस फ्रीक्वेंसी, ये यहां एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ठीक है, फिर होगी वो फ्रीक्वेंसी जो हर्ट्ज में हम मेजर करते हैं। अब इसको ओमेगा के साथ तब आप इन टर्म्स ऑफ एंगुलर फ्रीक्वेंसी बात कर सकते हैं। चलो मैं इन टर्म्स ऑफ ओमेगा ही दिखाऊं, लेकिन ये समझना है, ये हो सकता है ग्राफ इन टर्म्स ऑफ न्यू भी या कोई वो एफ से करेंगे, इस तरह की कर्व बनती है, इसको कहते हैं रेजोनेंस कर्व। क्या कहते हैं? रेजोनेंस कर्व। अब जब
current maximum attain करता है, that is the situation of resonance, और वो frequency जो वहाँ होती है उसको हम यहाँ north से plot करेंगे, वो होती है resonant angular frequency, जब new north के terms में बोला तो resonant frequency, ये समझ आया resonance? तो resonance एक forced oscillator की वो situation होती है, जहाँ पे उसमें वो जो amplitude oscillating quantity का maximum होता है किसी की जिसकी बात हो रही है, जिसके रेफरेंस में बात हो रही है ऑसिलेशन, ठीक। तो ये सिचुएशन कब होगी? ये ऑटोमेटिकली होगी ना जिस सिचुएशन पे जेड मिनिमम होगा, यानी वो सिचुएशन जिस पे जेड मिनिमम होता है। अगर आप इसका मीन ढूंढेंगे मैथमेटिकली, या आप फॉर एग्जांपल आप कर सकते हैं जेड का प्लॉट ओमेगा के साथ, आप कर सकते हैं ओमेगा के साथ इसका भी प्लॉट, जो इसका मिनिमम वैल्यू होता है उसमें आप ग्राफ बना सकते हैं, वो होता है इक्वल टू आर, आर से कम ये कभी नहीं हो सकता। इंपेडेंस का मिनिमम वैल्यू जो होता है वो होता है इक्वल आर, यानी रेजोनेंस के वक्त व्हाट विल बी आई एम, ई एम बाय आर, तो उस वक्त जेड होगा मीन एंड इक्वल टू आर। यदि रेजोनेंस के वक्त देखो क्या होता है, एक तरह से ये होता है क्योंकि ये इंडक्टर और कैपेसिटर की है ना अपोजिंग टेंडेंसीज, किस सेंस में अपोजिंग टेंडेंसीज, एक को ओमेगा बढ़ने से अपोजिशन बढ़ती है, दूसरे को ओमेगा बढ़ने से अपोजिशन, जैसे कि ये दो अपोजिशंस कैंसिल आउट होंगे, क्या होते हैं फिर बचती है नेट अपोजिशन किसकी, रेजिस्टेंस की। तो हम कहते हैं जो रेजोनेंस होगी वो किस फ्रीक्वेंसी पे होगी, जिस फ्रीक्वेंसी पे एक्सएल और एक्स इक्वल बनेंगे, जब ये इक्वल बनेंगे जैसे कि वो खत्म ही होंगे, ये टर्म जीरो बन गई z बन गया r मैक्स, यानी एट रेजोनेंस एक्सएल इज xc, एक्सएल इज xc, दैट मींस ओमेगा l इज 1 बाय ओमेगा c, दैट मींस ओमेगा स्क्वायर इज 1 by LC, that is omega is 1 by square root of LC. तो ये होती है resonating angular frequency. समझेगा? तो resonance किस frequency की होगी? 1 by under root LC. ठीक है? इसमें और एक चीज जो आपको समझनी है, इसमें क्या होता है, ये जो resonance curve की sharpness है, कि ये ऐसे भी resonance curve हो सकती है ना, रेजोनेंस कर्व होगी लेकिन ब्रॉड होगी, दूसरी होगी शार्प होना, विड्थ कम होगी। इसमें क्या होता है, इसमें एक प्रॉपर्टी है इस सर्किट की कि जितनी सर्किट में आप रेजिस्टेंस कम होगी उतनी रेजोनेंस कर्व होती है शार्प, कितनी होती है शार्प, जितनी रेजिस्टेंस कम होगी, जितनी रेजिस्टेंस आप सर्किट में ज्यादा रखेंगे, आप एक्सपेरिमेंटली भी देख सकते हैं, रेजिस्टेंस आप बढ़ाएंगे, आप जो प्लॉट करेंगे कर्व वो ब्रॉड में होती है, जितनी आप रेजिस्टेंस ज्यादा रखते हैं सर्किट में कर्व बनती है ब्रॉड, शार्पनेस उसकी कम होती है। तो ये आप अब एक्सपेरिमेंटली अगर हमें करना है, हमें क्या चाहिए, हम कहते हैं कि हमें रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी सीरीज जैसी आप सर्किट की ढूंढनी है, हमें एक इंडक्टर लेना है, एक कैपेसिटर लेना है जिसके इंडक्टेंस और सेल्फ इंडक्टेंस को कैपेसिटर के वैल्यूज हमें पता होंगे, उसके साथ कनेक्ट करना है एक रेजिस्टर, फिर चाहिए हमें एक ऑल्टरनेटिंग ईएमएफ सोर्स जिसकी फ्रीक्वेंसी एडजस्ट कर सकते, फिर जब उसमें एडजस्ट करेंगे करंट जो चलेगी उसको हमें मेजर करके उसको विद फ्रीक्वेंसी करना है प्लॉट, उस वक्त इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है जनरेटर की, इस वक्त कितनी है इसकी करने, तो हमें जब कर्व मिलेगी, हमें इस टाइप की कर्व मिलेगी, जो पीक होगा वो ग्राफ से हम ढूंढ सकते हैं, यहां पे इसकी रेजिस्टेंस। अब हम कैसे करते हैं, ये हम एलओसी रखेंगे कॉमन, मतलब कुछ फिक्स किया, फिर कुछ रेजिस्टेंस की फॉर एग्जांपल 100 में उसके लिए कर्व ढूंढी, दूसरी कर्व उसी एलओसी के लिए लेकिन आर रखा 200 में जो लूप में लगाया हमने, तो
हम देखते हैं, वो भी हमें समझ आता है कि ये उससे क्या इंपैक्ट पड़ता है। जो मैं बोल रहा था, कम रेजिस्टेंस के वक्त कर्व होती है शार्प, ज्यादा रेजिस्टेंस के वक्त कर्व होती है ब्रॉड, ठीक है। और दूसरी बात जो यहां पे आपको समझनी है, जैसे वहां पे होती है नेचुरल फ्रीक्वेंसी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होती है जब फ्रिक्शन है, यहां पे नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होती है जब ना रेजिस्टेंस है ना कौन है ड्राइवर, जैसे वहां पे उस वक्त ना होता है फ्रिक्शन ना होता है ड्राइवर, तो उस वक्त भी होती ना उसकी वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी। तो दूसरा हो गया जब वो है रेजिस्टेंस है और ड्राइवर है, जो मैंने अभी बोला। हम इसमें क्या देखते हैं, हम इसमें देखते हैं जितनी रेजिस्टेंस कम होगी उतनी रेजिस्टेंस होती है उसी फ्रीक्वेंसी पे जो लगभग नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है, जो सर्किट की नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है, यानी ये नेचुरल फ्रीक्वेंसी है सर्किट। फॉर एग्जांपल मैंने एलओसी लिया, मुझे पहले ही पता है इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी ये है, यानी इसी के अराउंड इसको रेजोनेंस होनी चाहिए। लेकिन जितनी मैंने सर्किट में लगाई होगी ज्यादा रेजिस्टेंस, उतनी जो रेजोनेंस होगी वो इस नेचुरल फ्रीक्वेंसी थोड़ा डिफरेंट होगी, हटके होगी, और जितनी रेजिस्टेंस ज्यादा होगी उतना वो उससे हटके डिफरेंट होगी। समझा रही बात, कर्व ब्रॉड बनती है, स्मॉलर रेजिस्टेंस पे कर्व स्मॉल बनती है, मतलब शार्प बनती है, विड्थ कम होती है। तो ये हमारे आपको मैं बताऊंगा, फिर आपको ग्राफ प्लॉट करना है जो मैं कह रहा था, वहां से आपको फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करनी है, हम करेंगे नेक्स्ट टाइम, ठीक है। इसको हम रुकते हैं नेक्स्ट क्लास में, आप अपैरेटस देखेंगे और आप करेंगे ऑब्जर्व।